सोचिए अगर आप 50 मंजिल इमारत से नीचे गिर जाएं तो बबरेट आपकी जान बचा सकता है। अगर आप 50 मंजिल इमारत से छलांग लगाते हैं तो आप सोच सकते हैं कि बबरेट आपको बचा सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि बबरेट टकराने पर दब जाता है, लेकिन आपको 7 फुट से ज्यादा मोटा गद्दा चाहिए होगा। आपके गिरने की रफ्तार आहिस्ता आहिस्ता कम हो और कूद को एक बड़े रकबे पर फैला दे। और अगर आप खुद को बबरेट में लपेट दें तो आपको 15,000 से ज्यादा तह चाहिए होगी। इससे तकरीबन 5 फुट मोटा सूट बन जाएगा ताकि वही कुव्वत जज्ब हो सके। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।